अंटार्कटिका में एक ऐसी जगह है जिसे ब्लड फॉल्स कहते हैं। इसके बारे में बताया जाता है कि यह झरना खूनी है। दरअसल यहाँ से लगातार लाल रंग का पानी बहता रहता है। बड़ी बात यह है कि जब पानी दूसरी जगह से आता है तो सामान्य होता है, लेकिन इस झरने तक पहुँचते पहुँचते वह पानी लाल रंग में तब्दील हो जाता है। नंबर 2, केन्या के रुडोल्फ लेक के पास एक ऐसा आइसलैंड मौजूद है जिसे नो रिटर्न आइलैंड कहते हैं। कई साल पहले यहाँ पर लोग रहा करते थे, मगर आज यह जगह बिल्कुल निर्जन और सुनसान है। कहा जाता है कि एक रात में अचानक यहाँ पर रहने वाले सभी लोग गायब हो गए और आज तक उनका कोई पता नहीं चल पाया। इसलिए कहते हैं कि जब भी कोई इस द्वीप पर जाता है तो वह फिर कभी वापस लौटकर नहीं आता। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।